जिस पाँव में क्लिकिंग है, जैसे इसमें क्लिकिंग होती है, कट कट है ये वाला, तो कुछ बहुत बेसिक सी आइसोमेट्रिक एक्सरसाइज जो हम 10 सेकंड हो चुके 10 टाइम रिपीट करें। तो ये जो पाँव है इसको हमने पीछे रखा और जो ठीक पाँव है जिसमें प्रॉब्लम नहीं है उसको हमने आगे रखेगा, राइट। अब जो इंजरी वाला पाँव है उससे हमें आगे की तरफ धक्का देना है, जो ठीक पाँव है उससे हमें पीछे की तरफ धक्का देना है। पुश किया 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। तो काउंटर प्रेशर लगाना है, ऊपर वाले से हम नीचे की तरफ लगाने हैं और नीचे वाले से हम ऊपर की तरफ लगाएंगे। पीछे को ट्राई करते हैं 1 2 3 4 5 6 8 9 10। इसमें हम क्या कर रहे हैं, ये हमारा पाँव फिट है, ये दूसरा फुट है, तो उससे हम ऐसे धक्का रहे हैं, ऊपर वाले से हम नीचे की तरफ, नीचे वाले से हम ऊपर की तरफ, राइट। तो फर्स्ट एक्सरसाइज हमारी ये होती है।